आज वाली वीडियो के अंदर मैं इस मिरर क्यूब को सॉल्व करने वाला हूँ। तो चलो यार इस वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं। तो यार रूबिक्स क्यूब पूरी स्टैंडर्ड हो चुकी है, आप देख सकते हो, और आप इसे सॉल्व करने वाला हूँ। तो चलो यार और फाइनली यार हमारी ब्लू मिरर रूबिक्स क्यूब पूरी सॉल्व हो चुकी है यार। तो बस यार आज वाली वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही। इस वीडियो को जल्दी से जाकर लाइक करना, और मेरे चैनल पे नए होने वाले तो नीचे सब्सक्राइब वाला बटन है, सब्सक्राइब जरूर से करना। मिलते हैं अगले वीडियो में यार, बाय।